अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कंसल्ट मेडिकल हेल्थ। कंसल्ट मेडिकल हेल्थ में हम आप लोगों को शामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ जो बनाने जा रहा हूँ इन्वेंटियो और सिरप के हवाले से। आज मैं आप लोग को मुकम्मल रिव्यू दूंगा। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लोग को कोई मसला हो तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और अगर आप लोग किसी और बीमारी या किसी मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो चलो व्यूअर, स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, इसका ब्रांड नाम इन्वेंटियो सिरप्स है और इसमें जो फार्मूला शामिल की गई हैं वो डाइमीमॉर्फिन फास्फेट, इसमें ये फार्मूला शामिल की गई हैं। व्यूअर्स, ये एमसॉन फार्मास्यूटिकल इसको तैयार करके मार्केट में इसको फरोख्त करती है। लेकिन फ्रेंड्स, ये सिर्फ उन लोगों के लिए हैं जिसका कांसी साल भर हो और वो ठीक नहीं होता। हर किस्म के सिरप से वो ठीक नहीं होता। ये सिरप इस्तेमाल करने से वो कांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। व्यूअर, ये सिरप कांसी की सिरप में महंगे तरीन सिरपों में ये एक किस्म के सिरप है, क्योंकि ये सबसे हाईएस्ट प्राइस में ये मिलता है। इस सिरप का प्राइस हाईएस्ट प्राइस है, इसका 400 रुपीज़ है। ये 400 में मिलता है। फ्रेंड, जितने भी कांसी की सिरप है वो बिल्कुल लो प्राइस में है, लेकिन ये वाली सिरप ये महंगा तरीन सिरप्स हैं और ये 400 में इसका प्राइस है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो आप लोग एमसन फार्मास्यूटिकल्स वाला ले। ये एमसन वैक्सीन एंड फार्मा एलटीडी वाला ये सिरप आप लोग इसको लें, और ये इन्वेंटियो के नाम से आते हैं। ये उन लोगों के लिए हैं जिसको खुश्क खांसी हो, उसके लिए आप लोग इसको इस्तेमाल करें, और बलगमी खांसी के लिए भी इसका यूज़ होते हैं। फ्रेंड्स, ये छोटे बच्चों के लिए भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो, बड़े के लिए भी यूज़ कर सकते हो। व्यूअर्स, इनमें सिरप में अवेलेबल्स हैं, टेबलेट्स में अवेलेबल्स हैं, और छोटे बच्चे 2 माह से कम हैं और 2 माह से जो कम बच्चे हैं उनके लिए ड्रॉप्स में अवेलेबल्स हैं। तो व्यूअर, सिरप ये बड़े भी यूज़ कर सकते हैं, छोटे बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन 2 माह से जो कम है उनके लिए इसमें ड्रॉप्स में अवेलेबल्स हैं। और बड़ों के लिए 40 साल से या 50 साल से अबव है उसके लिए टेबलेट्स भी अवेलेबल्स हैं। ज़्यादातर लोग सिरप की जो है वो इस्तेमाल नहीं करना चाहता, तो उनके लिए टेबलेट्स अवेलेबल्स हैं। तो व्यूअर, हमारे पास मैंने जितने भी कप सिरप के बारे में वीडियोज़ बनाई हैं या जितने मार्केट से मिलते हैं सिरप, वो सब लो प्राइस में मिलते हैं। मतलब 80 का, 100 का या 120, 150, 200 से ऊपर नहीं, क्योंकि हाइलेक्स और कॉपर वो भी कांसी की सिरप है, लेकिन वो 200 से कम प्राइस हैं, 200 से अबाव नहीं है। लेकिन ये वाली सिरप ये महंगे तरीन सिरपों में आते हैं। 400 का प्राइस है और ये कांसी 3 दिन के अंदर अंदर ये कांसी जो है वो ख़त्म कर देता है। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं तो आप लोग इसमें ये स्टिकर लगा हुआ है, अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं तो ये स्टिकर लाजमी देखिए और इसी हिसाब से आप लोग इस सिरप को लें। और इसका मोनोग्राम, ये इसके मोनोग्राम से। फ्रेंड्स, इसके बगैर अगर कोई और सिरप आप लोग को फार्मेसी वाला केमिस्ट दे रहे हैं तो वो ना लें, क्योंकि ये सिरप आप लोग लें और इसको छोटे बच्चों और बड़ों में यूज़ करें। ये ड्रॉप में, टेबलेट्स में और सिरप में अवेलेबल हैं। व्यूअर, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं, आप लोग इसको लें, इसको यूज़ करें। और इसमें एक खूबी ये भी है कि ये शुगर फ्री है। ये आप लोग डायबिटीज़ के पेशेंट को भी इस्तेमाल कर सकते हो, 100% इसको यूज़ करते हो, क्योंकि ये शुगर फ्री हैं। फ्रेंड्स, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है, आप लोग इसको ले अपने मरीज़ को इस्तेमाल करें। अगर वीडियो पसंद आई है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। अगर आप लोग किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।